और देखिए बड़ी खबर आपको बताएं, एमपी में कफ सिरप से 22 बच्चों की मौत। छिंदवाड़ा में सिरप से 19 बच्चों की मौत हो गई है। कोल्ड्रिफ कफ सिरप का जो मालिक है वो गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस ने रंगनाथन गोविंदन को अरेस्ट किया है। कोल्ड्रिफ कफ सिरप का मालिक रंगनाथन गोविंदन पुलिस की गिरफ्त में आ चुका है। ये कोल्ड्रिफ कफ सिरप बनाने वाली कंपनी श्रीसन फार्मा के मालिक हैं, जिनकी पहली तस्वीर सामने आई है। रंगनाथन गोविंदन चेन्नई के अपने घर और कांचीपुरम की फैक्ट्री पर ताला लगाकर पत्नी के साथ फरार थे, जिसके बाद उन पर 20,000 का इनाम रखा गया था। छिंदवाड़ा से पुलिस इनकी गिरफ्तारी के लिए चेन्नई पहुंची थी, जहां से देर रात इनकी गिरफ्तारी हुई। चेन्नई में इनके बंद पड़े घर का भी एक वीडियो सामने आया है। कोल्ड्रिफ कफ सिरप पीने से मासूमों की मौत के बाद छिंदवाड़ा के परासिया थाने में 5 अक्टूबर को दवा निर्माता कंपनी श्रीसन फार्मा के खिलाफ केस दर्ज करवाया गया था। शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर प्रवीण सोनी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया था, लेकिन दवा निर्माता कंपनी के मालिक फरार थे, जिनकी गिरफ्तारी के लिए छिंदवाड़ा एसपी अजय पांडे ने एक एसआईटी का गठन किया था। इस बीच बच्चों की मौत का आंकड़ा बढ़ता जा रहा है। विपक्ष पूरे मामले की जांच के लिए एसआईटी गठन की मांग कर रहा है, ताकि बीते 2 साल में हुई बच्चों की मौत की वजहों का पता लगाया जा सके।